अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं सभी खैर वाफियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शाहनवाज आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज साहिवाल मंडी है, मंगल का दिन है। वीडियो तफसील से बनाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब का चैनल वाजिद अली गॉट फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। हमारा फेसबुक का पेज वाजिद अली गॉट फार्म है, उसे भी फॉलो करें। ग्रुप भी बनाया हुआ वाजिद अली गॉट फार्म के नाम से और बकरी फार्म साहिवाल के नाम से ग्रुप बनाया हुआ है। तो चलिए जी मंडी के रेट लेने की कोशिश करते हैं। वीडियो तफसील से बनाएंगे। सबसे पहले जी एक माशाल्लाह बड़ी हाइट लेंथ वाली बकरी लाल चीने में खड़ी है। पूछते हैं ये सोने वाली है या सोई हुई है, क्या सीन है। भाई ये लेकर आए हैं। अस्सलाम वालेकुम, की हाल चाल ने भाई जान। ना की अपना मोहम्मद रहमान। कितों आए जे? टोबा टेक सिंह। जानवर किन्ने लैके आए सी? दो लैके। दूजी कितने? एक वो बच्चा लैके आए। ये थले है बकरी की? ये सून वाली। मुँह किस तरह है? जवान है, 8 दंद है। हाँ जी लवी है बकरी, ठीक हो गया जी। ये झोला उतार के दिखा सकते जी। ये किन्ने दिनों तक सुएगी थी? सुआ किनवे है? माशाल्लाह जी, थन चड्डा भी प्यारा है जी, ठीक है। ये चेक करें जी, ठीक हो गया जी। बाकी ये एक बच्चा भी है। हाँ जी भाईजान, ये बकरी किनवे सूए च है? ये भाई चौथा सुबह ने सुना। चौथा सुबह सुना है, 8 दंद हुई है, चौथा सुबह सुने। हुण किन्ने दिनों तक सुएगी? किन्ने के दिन लेगी? 15-20 दिन लेगी। ते एदा रेट की कर दे जी? सोना प्यार मुहब्बत वाला 70,000 रुपये। 70,000 ते प्यार मुहब्बत करके कितों तक दोगे? कोई थोड़ी जी गुंजाइश दसो ना भी। इन्ने और गुंजाइश करोगे? 65 ही चुके नहीं? 60 ही दे दोगे। नंबर है अपने को? दसो। 0340 0340 78 81 853। ना की भाई और आमर अब्बास। व्हाट्सअप बने हैं कि नहीं? नहीं व्हाट्सअप है, व्हाट्सअप भी बने हैं। तो यह बकरी चेक कर लो माशाल्लाह जी। ये बकरी जी 60,000 के हिसाब से बोल रहे हैं। माशाल्लाह बकरी बड़ी ज़बरदस्त है, खूबसूरत चीज़ है और हाइट लेंथ वाला जानवर है। बाकी भाई से आप रब्ता कर सकते हैं। अच्छा बच्चा किन्ने का दोगे? आना बच्चे थे आना एक मिनट। ये किन्ने दिनों का है? नारा के मादी है? ये किन्ने दिनों का है? 10 दिन का। की मंगते जे? किन्ने का देना है? देना किन्ने का है? फाइनल प्यार मुहब्बत वाला सोना रेट? 13,000 तुसी रेट दस रहे हो, तुहानू फोन लगे इंज ठक होए ते बकरा चला जाए। प्यार मुहब्बत वाला रेट किन्ने का? 13,000 का। नंबर दोबारा दस दे। 0340 853 आराम राम ना 0340 78 81 853। इंशाल्लाह थोड़े जानवर विक जाने ने। अज मैं हुणे वीडियो लग जानी तो इंशाल्लाह सौदा थोड़ा हो जाएगा। तो चलिए जी और देखते हैं जी। माशाल्लाह रेट बिल्कुल प्यार मोहब्बत वाले किए हैं जी इन्होंने, ठीक हो गया जी। ये एक बकरा खड़ा है जी माशाल्लाह, फुल ब्लैक में है जी, ज़बरदस्त हाइट लेंथ में है। फेस कट भी माशाल्लाह बड़ा प्यारा है जी। पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम, अपना बकरा भाई? ये मुँह किस तरह है? 6 दंद है। हाइट लेंथ अंदाजा किन्नी के? वाजिद अली गॉट फार्म। वाजिद अली गॉट फार्म। हाँ जी 5.5 फुट। 5.5 फुट उच्चा है? नहीं 5.5 फुट लम्बा। अच्छा उच्चा किन्ना है? 43 इंच है। ते एदा की मंगदे जी? 2.5 है। ते प्यार मुहब्बत फुल एंड फाइनल तुहाडा जी वीडियो लगे ते बंदे कमन भी है सौदा बन जाएगा साडा। सोहनी गल करनी। कोई घट कर लांगे। किन्नी क घट करोगे? 2.25 कर लांगे। 2.25 होर गुंजाइश नहीं करोगे? और गुंजाइश भी कर लांगे। किन्नी के तकरीबन? 2 के अंदर बाहर कर लांगे। 2 के अंदर बाहर हो जाएगा। माशाल्लाह जी ये चेक कर रहे हैं, 2 के अंदर बाहर हो जाएगा, ठीक है। नंबर है अपना? नाम ते नंबर ते लोकेशन दस दियो। 0305 0305 9653 396 396। ना की अपना? फकीर हुसैन। आए कितों? बुरे वाला। चक नंबर 505। चक नंबर 505। ठीक हो गया जी। भाई से रब्ता कर सकते हैं। और जानवर केड़े ने अपने कोल होर? बाकी ये पट्ठा ने, इन्हां दा की रेट मंगदे जी जोड़ी दा? ਇਹਦਾ 50,000 ਤੇ ਉਹਦਾ जोड़ी इकट्ठी दियो। किन्ने दी दोगे? प्यार मोहब्बत वाली। हाँ कोई होर गुंजाइश करो। 1000 2000 दी
65,000 की हो जाएगी, 65,000 की भी हो जाएगी ये जोड़ी। ये उम्र कितनी है इन्हों की? सारी है ये 3 महीने की, 3 महीने की ये, और ये 6 महीने की, और वो 3 महीने की ब्लैक वाली। ठीक हो गया, भाई से आप रब्ता कर सकते हैं माशाल्लाह जी। रेट तो आज इन्होंने भी बड़ा अच्छा दिया है जी। बाकी कोई और जानवर देखते हैं जी, कोई मिलता है तो। ये जी भाई है, इनके पास एक ब्रीडर और एक ये बकरी है। अस्सलाम वालेकुम, की नाम है अपना? मोहम्मद नईम। कित्थों आए जी? 96 नोवेल। ये जी बकरी है, ये सून वाली, ये मुँह किस तरह है? पता नहीं। अच्छा जी, लवी है अभी, 6 दांत है। ते किन्ने दिनों तक सुएगी? 2 महीने बाद। किनवा सुआ किनवा है? दूसरा सुआ। की मंगना है ਇਹਦਾ? 55,000 है। तो प्यार मोहब्बत किन्नी है? 2-4 दर्द नहीं जी। इंज थक फोन आवे जानवर तरह देख जाए, किन्ने तक देगा? सही सोहना रेट कर दे। 50,000 की होर गुंजाइश कर देगा कि नहीं? और गुंजाइश भी कर देगा। मेरे मुंह को और भी गुंजाइश कर देंगे। वो ब्रीडर है जी, ब्रीडर दिखाएं जी। मुंह किस तरह है? 6 दांत है। हाँ ठीक हो गया जी, 6 दांत है। हाइट लेंथ का अंदाजा किन्नी का है? की मंगना है ਇਹਦਾ? प्यार मोहब्बत है ये 1-10 हो जाएगा। और गुंजाइश कर, और भी कर ला। किन्नी हो जाएगी? ज्यादा 5 कर ला। 1.5 का पूरे 1 लाख तक हो जाएगा। ਉਹਦੇ ਚ गुंजाइश करेगा कि नहीं? ठीक हो गया। नंबर 10 अपना, नंबर 10 ते चक का नाम, अपना नाम सारा कुछ दस दे। 0347 0347 84 50 399। तेरा नाम की? मोहम्मद नईम है। पिंड केड़ा? 96 नोवेल साहिवाल ही है ना? 96 नोवेल साहिवाल। ठीक हो गया, चले अल्लाह करेगा आपका सौदा हो जाएगा माशाल्लाह जी। ये एक बकरी खड़ी है, भाई से रेट लेने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले कोशिश होती है लोकल जो है ना उनका रेट लें। अस्सलाम वालेकुम, की नाम है अपना? सफदर अली। कित्थों आए हैं? बोरे वाले जो। अच्छा, बकरी मुँह किस तरह है? छिग्गी है। सुआ किनवा है? दूसरा सुने। हाइट का अंदाजा किन्नी का है? 39-40 40 तो बाहर है ना? मैनू भी लगता है 40 तो बाहर ही है। तो ये सून वाली किन्ने दिन सुएगी? 3 महीने की गारंटी शुदा है, खाली हुई तो आपकी है। ते की मंगना? प्यार मोहब्बत वाला सोहना रेट करना ही यार, कुछ सोहना रेट कर, तेरा सौदा हो जाए। किन्ने तक हो जाएगी? प्यार मोहब्बत 1.35 दी। इस तो होर गुंजाइश करेगा कि नहीं? कोई थोड़ी बहुत छाड़ देंगे। नंबर 10 अपना? 0306 6599 031 है जी। माशाल्लाह बकरी हाइट लेंथ में है जी, खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह। तन चड्डा भी ये चेक कर सकते हैं, ठीक है। बाकी ये 3 महीने की गारंटी शुदा है, हाइटेड वाली है जी, अच्छी हाइट में बकरी है। कलर प्रिंट 3 है जी इसके, ब्लैक डब्बा और लाल में, इसको मकड़ी बोलते हैं ज़्यादातर। तो चीज़ अच्छी है, जिस भाई ने लेना हो सफदर भाई से रब्ता कर सकते हैं। माशाल्लाह जी ये बकरियां 3 लेकर आए हैं जी शफीक गुज्जर साहब। मशहूर ज़माना है साहिवाल के जो है ना, गुज्जर मशहूर बरादरी है जी। बकरियां इनके पास टॉप क्लास की, आउट क्लास ब्रीडिंग वाली होती हैं। ब्लड लाइन इनके पास अपनी खुद की है और ज़बरदस्त चीज़ें होती हैं। बाकी रेट भी इनके माशाल्लाह हाई होते हैं, क्योंकि जानवर के हिसाब से रेट होता है। तो इनसे रेट लेने की कोशिश करते हैं जी। मिलते हैं जी हम शफीक गुज्जर साहब से। गुज्जर की पहचान होती है कि वो चौड़ा होगा, देखें ना, ये उनके बेटे हैं, वो भी देख लें। अभी इसकी क्या एज है? हमायूं है। एदी उम्र कितनी? 15-16 साल है। और इसका आप वजूद चेक कर सकते हैं, ये को तकरीबन 35-40 साल का जो जिसका वजूद होता है ना उतना है। ये हमारे साहिवाल के मशहूर ज़माना जी शफीक गुज्जर साहब। अस्सलाम वालेकुम, की हाल चाल है? तबीयत से तो ठीक ने? थोड़े जे इधरली साइड पर आ जाओ। तो काम शाम ठीक है, जानवर सही ने? शफीक साहब 3 बकरियां लैके आए हो, तो ये मंडी सेल करन आए जे? कभी आए नहीं मंडी शौक ना रखिया ने। ए जी बकरी फड़ी ए खड़ी है लाल डब्बी माशाल्लाह, ये सून वाली है? पहला सुआ माशाल्लाह जी। थन चड्डा चेक कर सकते हैं जी बकरी का। जिस तरह के मालिक है ना उस तरह के जानवर हैं जी माशाल्लाह, ज़बरदस्त चीज़ है, पहलवान जानवर है, ज़बरदस्त। अच्छा शफीक साहब, ए मुँह किस तरह है? 6 दांत है माशाल्लाह।
ते किन्ने सूए सू चुकी है? पहला। अच्छा जी, माशाल्लाह जी। ते की रेट कर रहे हो जी? 4 लाख 4 लाख है। प्यार मुहब्बत किन्नी करोगे? ठक सौदा होए तुहाडा कर लांगे कोई 50-60 हज़ार का प्यार। 50-60 हज़ार का। ते ओहदे च होर गुंजाइश करोगे कि नहीं? गैश तो कोई नहीं, चलो कर लांगे 10 हज़ार हो जाएगी। नंबर दसो अपना। 0348 0348 72 38 422। 422। बकरी आपने देखी है जी माशाल्लाह। थोड़ा सा आगे करना उस्ताद जी। ये नक्शे ही नहीं होंगे। ये चीज़ है जी माशाल्लाह। थल्ले में पहलवान। दूध कितना करती है अंदाजन? दूध तो हुन पहला सुआ पहला तो फिर पता लगेगा। थन चड्डा तो माशाल्लाह बड़ा हैवी है। चड्डा 5-6 किलो दूध 2 टन माशाल्लाह जी। ये जी नंबर 1 पर आपको दिखाई है जी, ये नंबर 2 पर है जी। इसका फेस कट चेक करें पहले, बाद में इसका जो है ना बाकी डिटेल लेते हैं जी। ज़बरदस्त फेस कट में है जी। बकरा आगेगा। और एक ये बड़ी बकरी है जी माशाल्लाह, ज़बरदस्त हो गया माशाल्लाह जी। आउट क्लास चीज़ है जी। ये चीज़ होती है जी जानवर की, इस पर जो है ना जानवर होता है जी। शफीक साहब, ये मुंह किस तरह है? 8 दांत। किन्ने सूए सूगी है? दूसरा हूँ सुने माशाल्लाह। ठीक है। तो शफीक साहब किन्ने दिन लगेगी? 15 तो 20 दिन। ते की मुल कर दे जी? 5 लाख रुपए। 5 लाख। ते प्यार मुहब्बत ठां फां सौदा होवे सही? प्यार मुहब्बत कर लांगे। किन्नी दसो? 20-30 40 हज़ार। अच्छा। ते ए जेड़ी पट्ठ ए दुध किन्ना वैसे कर दी है? हाँ, दूध 6 किलो 2 टाइम। गारंटी ना? गारंटी ना, आप घरों देंगे जो गारंटी से 6 लीटर दूध है जी इसके नीचे माशाल्लाह जी। बाकी पेट भी काफ़ी खुला है और हैवी बकरी है। ये चेक करें जी माशाल्लाह। बाकी इनके पास जी ये पट खड़ी है नागरे डिब्बे में जी। फेस कट बहुत प्यारा है जी इसका, वाइट आइज में। शफीक साहब, मुंह किस तरह है? ये भी 8 दांत। 8 दांत होगी। सुआ ने किनवा सुने? दूसरा सुने। की कर दे जे मोल एदा? एदा की मोल कर दे जे? एदा मोल 1.5 लाख रुपए। ते प्यार मुहब्बत किन्नी? प्यार मुहब्बत नहीं है फाइनल 1.5 लाख। तिन्ने कोई इकट्ठियां ले ले शफीक साहब, अगे आओ। इकट्ठियां ही कोई तुहाडे कोल तिन्ने ही बंदा कोई ऐसा होंदा है वो ले लेंदा है, ते की करोगे? इकट्ठियां दे देंगे 13 लाख। तीनों ही। ते प्यार मुहब्बत किन्नी करोगे? लाख रुपए दी 12 लाख। नंबर दसो अपना। 0348 72 38 422। व्हाट्सअप है देते? कॉल नंबर ते व्हाट्सअप नंबर? व्हाट्सअप ही ऐसे थे ना? अगे आ 0321 1192 301। ये तो व्हाट्सअप है, दूजे ते कॉल है जी। शफीक गुज्जर साहब हैं जी, इनसे आप रब्ता कर सकते हैं जी। जानवर माशाल्लाह जी बड़े अच्छे हैं। ये आप मैं और वीडियो बना लेता हूँ, इनकी पिक लेनी है आपके साथ, ऊपर लगानी है, ठीक है? तो चलिए कोई और जानवर देखते हैं जी माशाल्लाह। माशाल्लाह जी, ये एक बकरी है, शेरा प्रिंट में है। इसके नीचे बच्चे भी 2, एक शेरा प्रिंट में है और एक जो है ना वो फुल ब्लैक में है। मेरे ख्याल में शेरा प्रिंट वाला जो है ना वो नर है। साह जी अगे आना। एदा की सीन है बकरी का? 1.10 मंगते जी। मुंह किस तरह? सूआ किनवा है? 6 दांत है, तीसरे सूए। बच्चे किन्ने दिनों के ने? ते की प्यार मुहब्बत किन्नी करेगा? फुल फाइनल? कापी दी होर गुंजाइश करेगा कि नहीं? नहीं होएगी, फुल एंड फाइनल है जी। एक कापी की है जी। दूध किन्ना है कोल? 3 गड्डियाँ ने कन्फर्म है। 3 किलो है जी माशाल्लाह। ये जी आज आपको साहिवाल मंडी की अपडेट दी है। ये इधर थोड़ा सा जो है ना वो स्पीकर चल रहा है। तो नंबर अपना दस दें इधर आई 0302 75 96 982। तो रब्ता आप कर सकते हैं। इसी के साथ शहनवाज को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह जी नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।